हम जा रहे हैं भाई गेमिंग पीसी लेने। हम जा रहे हैं, पैसा बहुत हो गया था हमारे पास और न्यू ऑफिस ले रहे हैं, तो न्यू ऑफिस के लिए मेरे लिए न्यू सिस्टम होना चाहिए और इसका सिस्टम कुछ दिन पहले लिया था नया, तो उसकी जा रहे हैं कुछ चेंजेस कराने। ये पड़ा है इसका पुराना सिस्टम, पुराना नहीं बल्कि नया ही है, ये भी 1 वीक पहले लिया है, ये वाला फ्रंट वाला आगे वाला। तो इसकी कुछ चीज़ें चेंज करवानी है और कुछ इसके अंदर कूलिंग सिस्टम लगाना है, तो अभी जाएंगे मार्केट, इसके लिए भी चेंज करेंगे और मेरे लिए भी एक नया सिस्टम लेंगे। फाइनली खाना आ चुका है, ये है पुलाव और ये है बिरयानी। चलो भाई फटाफट से खाना मुकाते हैं और चलते हैं मार्केट। यहाँ पे हो रहा है सिस्टम बिल्ड, एक सिस्टम वो वाला था जिसमें चीज़ें चेंज हो रही हैं, एक सिस्टम ये वाला नया लिया है और ये रही सारी चीज़ें जो नहीं ली हैं वो ये पड़ी हैं। ये हमारे आफ्ताब भाई सामान बिल्ड करते हुए, ये लग रहा है एयर कूलर और उस केसिंग में लगेगा सारा मेरा सामान, इस केसिंग में लग रहा है ये शाजिब का सामान जो कि छुप रहा है। ये इनका बोर्ड, ये इनकी 8GB रैम्स और ये कूलर और मेरा सारा सामान ये पड़ा है नीचे बॉक्स पैक। क्या मंगाऊँ? चाय इसको मैंने बोला है लेकिन फिर से हम देंगे क्योंकि ये बार बार पिलाता है, हमें अच्छा नहीं लगता। आफ्ताब भाई आप हमारे मेहमान हैं। आफ्ताब भाई आप बार बार चाय पिलाते हैं, अच्छी बात नहीं है। भाई ये 8GB रैम लग रही है, इसमें 32GB। अब ये पीसी जब चलेगा हम आपको दिखाएंगे। ये आफ्ताब भाई हमारे और ये पीसी बिल्ड करते हैं। RGB लाइट के चक्कर में ये लोग इतनी तारें और इसके साथ रिमोट भी साथ है और क्या है भाई, हेडर लगते हैं इसमें, हेडर लगते हैं ये देखो। और ये लाइटें सारी किस पे चलेगी? रिमोट पे चलेगी, बाकी बोर्ड से सिंक होगा। सही है। i5 10 जनरेशन 10 11 जनरेशन का भाई प्रोसेसर होगा। ये सिस्टम का मदरबोर्ड खुल रहा है। ये प्रोसेसर अब मदरबोर्ड में लगेगा। कैसे? ये भाई ऐसे वो नहीं बताऊंगा मैं, वो नहीं बताएगा वरना हर कोई काम सीख गया था फायदा। ये मदरबोर्ड में प्रोसेसर लग गया। है दोनों सिस्टम रेडी फॉर i5 11 जनरेशन। आपकी सेटिंग बना दे थोड़ी सी पिक्चर्स की इंशाल्लाह। और बताएं भाई ये दोनों सिस्टम में से फास्ट कौन सा है? फास्ट कौन सा है बता दो सच।